हाय गाइस, तो आज एक मीशो से मैंने यहाँ पे लाइट मंगाई है क्योंकि अभी आने वाले हैं गणपति और बैक टू बैक जो है फेस्टिवल वगैरह चल ही रहा है। तो मैंने यहाँ पे एक बहुत ही प्यारी सी हैंगिंग लाइट मंगाई है। ये अंडर 200 रुपीज ही थी। चलिए इसको फटाफट से मैं आपके सामने अनबॉक्सिंग करती हूँ और इसको मैं आपको जला के भी दिखाती हूँ लाइट ऑन करके। बहुत ही प्यारी लाइट है, वायरल लाइट है। काफी टाइम से मैं इसको सोच रही थी लूंगी। फाइनली मैंने इसको ऑर्डर कर दिया है एंड ये मुझे रिसीव हो गई है। ये देखिए, ये ग्रीन कलर की है एंड इसमें ये लाइट भी जलती है। तो चलो मैं आपको इसको दिखाती हूँ लाइट जला करके।